ये तेरे स्कूल ने अक्षर दिए? हाँ तेरे टीचर ने दिए? हाँ तो मेरे को बता ये क्या लिखा है? यस एस। एस ये क्या लिखा है? नहीं पता। नहीं पता। ये क्या लिखा है? यू यू लिखा है। अच्छा ये क्या लिखा है? ये क्या लिखा है? ये यू लिखा है ना? यू लिखा है वो। डोरेमोन का साथ कौन रहता है? नोबिता नोबिता की शादी किससे होती है? सुजुका ये पता है तेरे को? पर तेरे को ये नहीं पता है कि इसको क्या बोलते हैं? दांत दिखा रहा है।